जाएगा। आगे कितना जाएंगे हम 22, ठीक है। 22 के क्यों जाएंगे 4 की रेडियस अगर ऐड करते तो 24 होना चाहिए। ये तो हम पहले ले चुके थे कि 30 में 50 में से 30 गए कितना बचेगा 20। पहले हम 2 ऐड किया था 30 में तो 25 हो गया था, बचा 18 में फिर 4 ऐड किया तो 22 आ गया, ठीक है। कितना हो गया 22 इंटर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्या करेंगे हम ऊपर ले लेंगे, फिर आगे कितना जाएंगे 14 की 54 तो हम चल चुके हैं। टोटल लेंथ कितनी हमारी